हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से नई वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये है 14 इंच का CRT टीवी रोवा कंपनी का। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है, जब इसमें हम लाइन देते हैं तो इसमें पिक्चर तो बन रहा है, सब कुछ ओके है, लेकिन इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। साउंड हमें सुनाई नहीं दे रहा है। ओके गाइज, तो चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, तो मैं लाइन दे दिया हूँ। लाइन देने के बाद यहाँ पे जो स्क्रीन आना चाहिए, स्क्रीन आ चुका है। चलिए ऑडियो वीडियो देकर देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्क्रीन तो बहुत ही अच्छा आ रहा है, यहाँ पे पिक्चर अच्छा आ रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई भी दोनों स्पीकर में कोई भी बज नहीं रहा है, कोई भी साउंड हमें सुनाई दे नहीं रहा है। तो यही चीज़ यहाँ पे रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने बैक कवर पहले से ही ओपन करके रखा है और यहाँ पे देख सकते हैं ऑडियो वीडियो मैंने कनेक्ट करके रखा है, फिर भी ये साउंड नहीं दे रहा है। तो इसका जो ये रेड वाला है ऑडियो मैं एक ही लगाया हूँ, इसमें 2 जैक आता है, तो एक लगाए हैं। तो एक में तो साउंड आना चाहिए, एक वाला स्पीकर में, और इसको निकाल के अगर इधर लगाएं तो एक जो दूसरा स्पीकर होता है उसमें भी साउंड आना चाहिए, लेकिन हमारा दोनों में कोई भी स्पीकर नहीं बज रहा है। ओके, तो अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम आता है तो कैसे रिपेयर करते हैं, तो चलिए इस वीडियो में आपको बताता हूँ। दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए और कैसे कैसे फाइंड आउट करना चाहिए अगर ऐसा प्रॉब्लम आए तो यहाँ पर मैं लाइन को कट कर लिया है। कट करने के बाद बोर्ड को मैं पलट लेता हूँ, और पलटने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या चेक करना है, यहाँ पे दोनों स्पीकर जो है, स्पीकर दो यहाँ पे स्पीकर का जैक लगा हुआ है, उसको आपको मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रख के और यहाँ पे चेक करना है। यहाँ पे 2, 3, 4 के ऐसे आसपास रीडिंग आना चाहिए और यहाँ पे बीप का साउंड मिलना चाहिए। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं 4 का रीडिंग दे रहा है और बीप का साउंड मिल रहा है, तो यहाँ पे हमारा स्पीकर क्या है, सही है। अभी यहाँ पे एक ही स्पीकर लगाया हूँ, इसलिए मैं एक ही चेक किया हूँ। यहाँ पे 2 स्पीकर लगाया होता तो दोनों चेक करते। तो यहाँ पर सिंगल स्पीकर को ही मैंने चेक किया, स्पीकर सही है, फिर भी हमारा ये साउंड आईसी से आवाज़ नहीं दे रहा है और हमारा आवाज़ सुनने को नहीं मिल रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस आईसी पे वोल्टेज चेक करना है कि हमारा जो सप्लाई से वोल्टेज आता है वो हमारा वोल्टेज यहाँ पे आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो चलिए इसको मैं चेक कर लेता हूँ। तो चेक करने के लिए यहाँ पे मल्टीमीटर के एक प्रॉब को मैं ग्राउंड करूँगा, जो मेरा ब्लैक वाला है। तो चलिए यहाँ पे पिक्चर ट्यूब में मैं यहाँ पे ग्राउंड कर लेता हूँ। उसके बाद में जो हमारा आईसी है, आईसी के इस वाले आईसी के आप 7 नंबर पिन पे यहाँ पे पावर सप्लाई से सप्लाई आता है 14 वोल्ट ये आईसी को चलाने के लिए। तो वो वाला सप्लाई यहाँ पे चेक करेंगे। तो पारापारी से 1 नंबर से चेक करते जाएंगे। यहाँ पर देखिए ये वाला सप्लाई नहीं है और यहाँ पर भी सप्लाई नहीं है। यहाँ पे 6 वोल्ट के आसपास है, ये भी नहीं है। और यहाँ पर देखिए तो ये भी 6 वोल्ट के आसपास है, और यहाँ पर देखें तो ये भी 6 वोल्ट के आसपास है, और यहाँ पर देखें तो 14 वोल्ट। यहाँ पे 7 नंबर पिन पे 14 वोल्ट है। सभी आईसी का अलग अलग होता है, उसका डाटा शीट आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं कि आपके आईसी का कौन सा पिन आपका जो है कि VCC है, मतलब सप्लाई वाला पिन है। तो यहाँ पर 7 नंबर पिन का जो है वो VCC है, जिस पे 14 वोल्ट हमारा मिल रहा है। तो इससे हमारा ये जानकारी हो गया कि हमारा पावर सप्लाई से सप्लाई तो आ रहा है इस आईसी को चलाने के लिए, हमारा आईसी वर्क लेकिन कर नहीं रहा है। तो उसके बाद में यहाँ पे आपको ऑडियो भी चेक कर लेना है। ऑडियो चेक करने के बाद आपका कंफर्म हो जाएगा कि आपका आईसी का ही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे कुछ ऐसे आपको वायर को एक पकड़ लेना है, जैसे आपके हाथ में टच हो, और यहाँ पे पारापारी से सभी पिन पे लगा के चेक करना है। अदरवाइज यहाँ पे अलग नहीं लगाएंगे, यही आईसी के पिन हर एक पिन पे सटा के चेक करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा ऑडियो का साउंड आता है, ओके, तो हमारा साउंड यहाँ पे जैसा ऐसा कुछ साउंड आना चाहिए। तो यहाँ पर जो इस आईसी के 1 नंबर और 9 नंबर पिन है ऑडियो के लिए, ओके, दोनों चैनल के 1 नंबर पिन और 9 नंबर पिन दोनों चैनल का अलग अलग होता है। इसमें ये 2 चैनल का आईसी है। तो यहाँ पर कोई भी हमें साउंड सुनने को नहीं मिला, तो इससे हमारा कंफर्म हो गया कि हमारा आईसी प्रॉब्लम है। आईसी को मैं चेंज करूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस आईसी का नंबर 1517 या इस आईसी का नंबर है जो हमारा 18 पिन का है। तो इसको मैं निकाल के और ये वाला आईसी मैं डालूँगा। मेरे पास ये वाला आईसी अवेलेबल है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये भी मैंने दूसरे सेट से किसी से निकाल के रखा है। यहाँ पर देखिएगा, मैं आपको नंबर दिखाने का कोशिश करता हूँ। यहाँ पे नंबर थोड़ा मिट गया है, मैं आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ, लेकिन आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा कैमरा में। मुझे
दिखाई दे रहा है ये 15-17 ही आईसी है। तो इसको मैं लगाऊंगा इस बोर्ड में और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखें तो यहाँ पे सभी यहाँ पे पिन टूटा हुआ आपको दिखाई दे रहा होगा, तो ये सभी पिन ग्राउंड है। ओके, और उधर का है जो मेरा काम वाला पिन है। तो इसका क्या करेंगे, सभी पे जो हमारा ग्राउंड है उसको एक ही में जोड़ के और ग्राउंड कर देंगे, और उसका जो 1 से लेकर 9 तक का पिन है तो अलग अलग होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इस आईसी को निकाल रहा हूँ, और निकालने के बाद फिर मैं आपको डाल के दिखाऊँगा। दोस्तों इस तरह का वीडियो हमारे चैनल पर मिलता रहता है। अगर आप ऐसा वीडियो पाने में इंटरेस्टेड है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आईसी को निकाल लिया है। निकालने के बाद ये वाला आईसी जो देख रहे हैं, यही वाला आईसी मैं यहाँ पे इंस्टॉल करने वाला हूँ। इंस्टॉल करने से पहले आपको इसका डायरेक्शन भी देखना होगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला कट का मार्क होगा, और कट का मार्क वाला हमारा जो है बोर्ड के कट वाले मार्क पे लगना चाहिए। ओके, तो डायरेक्शन आपको ध्यान में देके लगाना है, नहीं तो आप उल्टा लगाएंगे तो फिर आपका आईसी ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इस आईसी को इंस्टॉल कर लिया। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे अच्छा तरीक़ा से पूरा वॉश कर लेना है पेट्रोल या थिनर से। तो मैं यहाँ पेट्रोल से पूरे अच्छे तरीक़ा से वॉश कर लिया हूँ। ओके, आप कोई भी कंपोनेंट लगाते हैं तो उसको वॉश करना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि आपका जो भी इलेक्ट्रॉनिक सामान होता है अगर आप उसको क्लीन रखते हैं तो आपका 100% प्रॉब्लम सॉल्व होने का गारंटी होता है। ओके, अगर आप उसको क्लीन करके नहीं रखते हैं फिर भी आपका प्रॉब्लम बना ही रहेगा, ऐसा भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस आईसी को इंस्टॉल कर लिया है। यहाँ पे जो हमारा इधर का पिन है सभी ग्राउंड किया हूँ, और उधर का पिन का सभी सोल्डिंग कर लिया हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ पे स्क्रीन पे आ गया। स्क्रीन पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं टीवी में पिक्चर भी आ गया, और आवाज़ भी आपको शायद सुनाई दे रहा होगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस वाले स्पीकर में भी आवाज़ आ रहा है, और यहाँ पे सब कुछ ओके हो चुका है। ओके गाइज, ज़्यादा देर आपको साउंड नहीं सुना सकता क्योंकि यहाँ पे कॉपीराइट भी आने का इशू होता है। तो यहाँ पे मुझे सुनाई दे रहा है, यहाँ पे दोनों चैनल ओके हो चुका है, दोनों मेरा स्पीकर बज रहा है। यहाँ पे मैंने साउंड को म्यूट कर दिया हो। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। इसमें प्रॉब्लम था मेरा साउंड आईसी का, आईसी को मैंने चेंज किया। आईसी मेरे पास अवेलेबल था तो उसको मैंने चेंज किया, प्रॉब्लम मेरा सॉल्व हो गया है। कैसे आपको फाइंड आउट करना है, क्या करना है, कैसे चेक करना है, सब कुछ इस वीडियो में आपको क्लियर बता दिया हूँ। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से जानकारी मिले होगी। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन, सवाल या सुझाव होता है कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई करने का पूरा कोशिश करता हूँ। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर देना, अपने दोस्तों के पास शेयर करना, और इस तरह का वीडियो पाते रहना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।